दादी की भैंस ने एक दिन लाखों लीटर दूध दिया, लेकिन अगले दिन दूध नहीं देती तो दादी भैंस को मारकर भगा देती है। भैंस भागते हुए शहर आती है। तभी भैंस को एक केले से भरा ट्रक दिखता है। फिर भैंस ट्रक पर चढ़ जाती है और मजे से केले को खाने लगती है। अब भैंस का पेट भर जाता है और भैंस शहर में बहुत सारा दूध देती है। शहर में दूध ही दूध हो जाता है और दूध का बाढ़ आ जाता है। फिर भैंस रोने लगती है क्योंकि किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया।